अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं ब्रीटा 92FS ब्लैक एंड वाइट में 30 बोर। इस पर टेस्ट फायर करेंगे और ये है 14 शॉट 30 बोर गोल्ड एंड वाइट में निकल में, देख सकते हैं आप। इस पर भी टेस्ट फायर करेंगे। टेस्ट फायर करते हैं, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। सर वही लोग इस पेटियों को जो जितना भी आतंकवादी